वेलकम बैक माय यूट्यूब चैनल। कैसे हैं आप सब लोग? आई होप आप लोग अच्छे होंगे। मैं भी बहुत अच्छी हूँ। और अब थोड़ी थोड़ी सर्दियाँ मतलब ठंड से स्टार्ट हो गई है सुबह शाम। अभी 2 दिन ना मेरी तबीयत ठीक नहीं थी बिल्कुल भी, और मतलब ऐसा सर दर्द और मतलब फीवर सा, जैसे मौसम चेंज होता है ना तो लगता है कि सर्दी हो रही है, जुकाम हो रही है, गले में दर्द हो रहा है, इस टाइप से। तो बहुत ज़्यादा चुन्नू को भी मेरे यहाँ सर्दी खांसी है, मेरी आद्या को भी बहुत ही ज़्यादा सर्दी खांसी है। तो आज का जो वीडियो है वो इसी से रिलेटेड है, तो वीडियो में बने रहिएगा। और वीडियो पसंद आए तो लाइक करना, शेयर करना है, चैनल को सब्सक्राइब करना। बहुत सारी बातें बताऊंगी इस वीडियो में जो इम्पोर्टेंट है आप सबके लिए, तो कंटिन्यू रहिएगा वीडियो में। अभी मैं अपनी मेरी आद्या को ना बहुत ही ज़्यादा सर्दी है। इसने पता रात में चैन से मुझे बिल्कुल भी सोने नहीं दिया, इतना खांस रही थी। सर्दी चुन्नू को भी है, मतलब चुन्नू को भी खांसी और जुकाम है, लेकिन मतलब उसको इतना नहीं है, इसको ज़्यादा है। इतना मतलब था उसको, चलो वो बड़ा है, थोड़ा बड़ा है तो उसका चल जाता है, लेकिन ये बच्ची है तो दिल को बहुत ही ज़्यादा घबराहट होती है। दवाइयाँ भी दे रही हूँ मैं, और पता है मैंने ना 2 दिन दवाइयाँ स्किप कर दी थी, मतलब इसकी ठीक हो गई थी तो मैंने सोचा नहीं देती हूँ, पर वो गलती करी मैंने, इसको फिर से हो गई खांसी। तो अब मैं सोच रही हूँ ना इसके लिए कि कुछ देसी नुस्खा अपनाऊँ। वैसे मैं हर मतलब सर्दी में ये ट्राई करती हूँ, वैसे भी थोड़ी सर्दियाँ शुरू हो गई हैं तो ये नुस्खा जो है वो मेरी दादी और मतलब मेरी सासू माँ वगैरह बनाती है। पुराने टाइम में यही होता था, इतनी दवाइयाँ नहीं खाता था कोई भी। और अभी मैं बनाऊंगी आपके साथ और शेयर करूंगी, और देखते ही रहिएगा वीडियो को प्लीज़। तो पता है क्या, मेडिसिन बच्चों को देनी चाहिए, मैं ये नहीं कह रही हूँ नहीं देनी चाहिए, देनी चाहिए। तो पर जब लगे ना कि मेडिसिन मतलब ज़्यादा हो रही हैं तो हमें कुछ देसी नुस्खा भी अपनाना चाहिए, क्योंकि पुराने टाइम में इतनी दवाइयाँ नहीं थी। मम्मी जो है वो अपने बच्चों की मालिश करती थी, कभी कुछ करती थी, कभी कुछ करती थी। तो पहले टाइम में ना देसी नुस्खे ही ज़्यादा अपनाए जाते थे और बच्चे भी इतने बीमार नहीं पड़ते थे। पर अब के बच्चे भी इतने बीमार पड़ते हैं और दवाइयाँ भी बहुत ही ज़्यादा। और मैं अभी आपको अपनी आद्या की शैतानी दिखाती हूँ, देखिए वो शैतानी। इसकी शैतानी देखिए क्या कर रही है, क्या कर रही हो? उसको बैठ के उसी को उठा रही हूँ पायदान को। अरे गिर जाओगी। ओहो डांस हो रहा है, आद्या का डांस हो रहा है। हाँ तुम्हारी नक्का आ रही है, तुम्हें जल्दी हो गया है, सर्दी हो गया है। देखो देखो कितनी नक्का आ रही है आदू की। बाबू कहाँ है बाबू? और आदू नीचे उतरेगा भाई, आदू को सर्दी हो गया है। आदू पायदान से खेलेगा, देखो पायदान से खेलेगा आदू। ये गंदा है, छीछी है, तभी तुमको सर्दी जुकाम होता है। नहीं गंदी बात, छिछी मारूंगी, बहुत मारूंगी। हम नहीं, ये छीछी है, या छीछी नहीं, गंदी बात। पापा कहाँ है? पापा कहाँ है? देखो इसी को उठाएगी और इसी पे बैठेगी, फिर इसे उठाएगी, फिर गिरेगी। पापा देखो नाक बह रही है आदू की। हाँ पे। तो फ्रेंड्स यहाँ पे लिया है मैंने एक लहसुन। बस लहसुन को अच्छे से छील के साफ़ कर लूँगी पहले, तो वीडियो में बने रहिएगा, अभी दिखाती हूँ आपको। इसको पहले अच्छे से छील के साफ़ करते हैं लहसुन को। तो यहाँ पे फ्रेंड्स मैं ना लहसुन को छील लेती हूँ, और मैं ना बहुत सारे नुस्खे आजमाती हूँ। जब मेरा चुन्नू छोटा था तो मैं उस पर मतलब ज़्यादातर यही किया करती थी, क्योंकि मैं उस टाइम ससुराल ज़्यादा रहती थी। तो मेरी सास मतलब बताती थी कि जो पान के पत्ते होते हैं उसे गर्म करके तेल लगा के सीने पे रखने से रात में भी सर्दी कम होती है। और जो सेड़ू का पेड़ होता है, हमारे यहाँ है ससुराल में, उसको मतलब हल्का गर्म करके उसका रस निचोड़ के थोड़ा सा बच्चे को पिलाने से भी सर्दी मतलब कम होती है। इस तरह से नुस्खे अपनाते हैं। और अजवाइन की एक पोटली भी बनती है, ये तो यूट्यूब पे काफ़ी फेमस है, कि अजवाइन को और लहसुन को तवे पे भून के उस पोटली को सूती कपड़े में डाल के उससे
हल्का सा सीने की सिकाई करनी चाहिए। और उसे आप रात भर बांध के बच्चों के सर के नीचे भी रख सकते हैं, इससे भी बच्चे को सर्दी में काफ़ी आराम मिलता है। तो ऐसे बहुत सारे नुस्खे हैं जो हम करके अपने बच्चे को सर्दियों से आराम दिला सकते हैं। तो यहाँ पे मेरा लहसुन छिल चुका है, अब मैं इनको काट लूँगी, छोटे छोटे पीसेस में काटूँगी। और थोड़ा सा और भी सामान लेना है, मैं भी अभी आपको दिखाती हूँ। तो लीजिए, हमारा सामान जो है वो तैयार है। यहाँ पे ये लिया है मैंने 1 चम्मच मेथी दाना, 1 चम्मच अजवाइन और लहसुन। तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं अपने बच्चे के लिए जो भी मैं बना रही हूँ। तो वीडियो पूरा देखिएगा, और बहुत सारे और भी कई सारे नुस्खे होते हैं, वो भी मैं आपको इसी वीडियो में बताऊँगी कि आप क्या क्या कर सकते हैं अगर आपके बच्चे को सर्दी हो ज़्यादा। तो यहाँ पर पैन गरम होने के लिए रख दिया है मैंने। अब इसमें डालूँगी मैं ऑयल। तो आप जिस हिसाब से बना रहे हैं, जितने दिन के लिए, मैं ज़्यादा सा बना के रख लेती हूँ। मालिश वाला तेल बना रही हूँ गाइस, मैं आपको बता देती हूँ। ये तेल बहुत ही गर्म होता है, तो यही बना रही हूँ मैं। और ये अब गर्म होने देते हैं थोड़ी देर। उसके बाद मैं अपने सारे लहसुन, मेथी दाना और अजवाइन को इसमें ऐड करूँगी। तो अभी दिखाती हूँ मैं आपको, पहले से गर्म होने देते हैं। तो फाइनली गाइस, जो हमारा तेल है वो गर्म होने लगा है। अब हम इसमें ये सारा ऐड कर देंगे। तो इसको ना हमको बिल्कुल काला कर लेना है, बिल्कुल भी मतलब अजवाइन, मेथी दाना और लहसुन का जो भी फ्लेवर है वो पूरी तरह से तेल में आ जाए, बिल्कुल काला कर लेंगे इसको भून के। अभी आप देखिएगा कि मैंने इतना भुना है कि बिल्कुल मतलब जो भी मतलब लहसुन का वो है वो पूरी तरह से ना तेल में आ जाए। इसीलिए हमको ना इसको बिल्कुल ही काला कर लेना है। तो आप देखते रहिएगा कि मैंने किस तरह से काला करा है, अभी आपको पता चलेगा आगे। फिर इसको हम ठंडा करेंगे, और ठंडा होने के बाद आप किसी भी शीशी या बोतल में इसको बंद करके रख सकते हैं, और जब तक ये ख़त्म ना हो आप इससे बच्चे की मालिश कर सकते हैं। तो देखिए यहाँ पर ये कितना काला हो चुका है, लहसुन, अजवाइन और मेथी बिल्कुल ही काली हो चुकी है। तो यहाँ पर देख सकते हैं आप इसकी कितना धुआं निकल रहा है, और फ्लेवर भी बहुत अच्छा आया था, मतलब खुशबू आ रही थी एक तरह से बहुत ज़्यादा अच्छी इसमें, और धुआं निकल रहा था। तो अभी हम गैस को ऑफ़ कर देंगे यहाँ पे, और इसे ना मैं ठंडा होने के लिए रख दूँगी। जब ये बिल्कुल ही ठंडा हो जाएगा उसके बाद मैं इसको शीशी में भर के रख लूँगी, और रोज़ाना इससे आधे की मालिश करूँगी। यहाँ पर लिया है मैंने ये बॉक्स, इसमें करूँगी तेल। ये लिया है मैंने हाजमोला की, जो मतलब मेरे यहाँ आता है हाजमोला का, तो पतंजलि का। तो ये मैंने लिया है, ये खाली हो चुका था बॉक्स, तो मैंने सोचा इसी में कर देती हूँ, और मंगाने से कोई फ़ायदा नहीं है। और हमारा जो तेल था वो बिल्कुल ठंडा हो चुका है, देख सकते हैं आप, बिल्कुल ठंडा है। अभी मैं इसमें करती हूँ और आपको दिखाती हूँ। फिर आप इसको अच्छे से स्टोर करके रख सकते हैं इसमें, और जब चाहें तब अपने बच्चे की मालिश कर सकते हैं, सुबह शाम करें, तो इससे बहुत ही ज़्यादा फ़ायदा होता है। ये होममेड है तो नुकसान भी नहीं है इसका कोई। यहाँ पे मैंने सारा छान लिया है अच्छे से। अब ये जो है ये हमारा किसी काम का नहीं रहा, तो इसको मैं फेंक दूँगी, और अभी मैंने इसमें रख देती हूँ। और ये हमारा तेल जो है बनकर तैयार हो चुका है। तो जब भी आप अपने बच्चे की मालिश करें तो इसे ना हल्का गुनगुना कर रखें, और गुनगुने तेल से ही मालिश करें। और आप जब भी मालिश करने जाएं तो इसे हल्का सा गुनगुना कर लें। तो यहाँ पर तैयार है मेरा तेल। अभी मैंने कम ही बनाया है, और ज़रूरत पड़ी तो मैं फिर से बना लूँगी। ज़रूरत तो पड़ेगी क्योंकि मैं पूरी सर्दियों में मालिश करती हूँ इससे। तो हमारे यहाँ तेल बनकर तैयार है। ये थोड़ा सा छूट गया है अभी, इसे मैं हल्का सा गुनगुना करके और इसके देखिए अभी मालिश करूँगी। तो कहाँ कहाँ मालिश करनी है ये भी मैं अभी आपको दिखाती हूँ। और इसे रख देती हूँ मैं यहाँ पे इस तरह से कि जब भी मैं मालिश करूँ हल्का सा गुनगुना करूँ। और अभी दिखाती हूँ आपको मालिश करके इससे आधे की। तो यहाँ पे मैंने आद्या की जो मालिश है वो शुरू कर दी है। तो सबसे पहले मैंने आद्या की पैर की मालिश की थी, और उसके बाद उनके पैरों के नेल्स पे, हाथों के नेल्स पे लगाया। तो हाथों के नेल्स पे आप रात में ही लगाएं क्योंकि इससे बच्चा सो जाएगा, तो मतलब मुंह में नहीं देगा हाथ। और तलवों पे लगाएं, पीठ पे लगाएं, सीने पे लगाएं। तो आप कई जगह इस तरह से देख सकते हैं, आप लगा सकते हैं। और ऐसा नहीं है कि मैं ये आपको दिखाने के लिए
लगा रही हूँ। मैं हमेशा ही ऐसा करती हूँ, चुन्नू के टाइम से ही मैं ये तेल बनाती आई हूँ और इसी से ही मैं मच्छों की मालिश करती हूँ। मैं डाबर लाल तेल भी यूज़ करती हूँ, पर वो कम ही करती हूँ। मैं ये सर्दियों में तो मैं ये ही बनाती हूँ ज़्यादातर। तो मैं इसे चुन्नू की भी मालिश करती हूँ। चुन्नू की मालिश मैं केवल रात में ही करती हूँ। और आप भी इस तरह से अपने बच्चों की सर्दी को कम करने के लिए तेल बनाएं। आप एक बार यूज़ करके ज़रूर देखिएगा, आपको ज़रूर फ़ायदा होगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।